तो दोस्तों, ये खूबसूरत सी जगह है केवलादेव नेशनल पार्क। केवलादेव नेशनल पार्क भरतपुर राजस्थान में स्थित एक बर्ड सेंचुरी भी है। पहले इसे हम भरतपुर बर्ड सेंचुरी के नाम से जानते थे, फिर इसका नाम बदलकर केवलादेव नेशनल पार्क कर दिया गया। ये घर है बहुत से एक्सोटिक और माइग्रेटरी बर्ड्स का। ये नेशनल पार्क एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और रामसर साइट भी है। यहाँ पे आपको अनेक प्रकार की फ्लैमिंगो की वैरायटी और बहुत से एक्सोटिक बर्ड्स देखने को मिलेंगे, जो और कहीं पे आपको देखने को नहीं भी मिल सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आप जब भी भरतपुर आएंगे, आप ये बर्ड सेंचुरी ज़रूर विज़िट करेंगे। ओके, बाय बाय।